अस्सलाम वालेकुम, की हाल है? ठीक ठाक हो? उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग करते हैं शुरू। अगर आप ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं लेकिन आपको समझ नहीं लगती कि आप कहां से स्टार्ट करें, क्योंकि आप चाहते हैं कि कोई ऐसा काम हो जो बहुत ही इजी हो और बिल्कुल ऑथेंटिक हो, कोई स्कैम ना हो, तो ये वीडियो आज आपके लिए है। वीडियो को सेव कर लें, क्योंकि आज जो मैं आपको मेथड बताने वाला हूँ वो बहुत ईजी है और हर कोई इसको करना चाहता है, क्योंकि ये बगैर इन्वेस्टमेंट के है और इसमें कोई स्किल नहीं चाहिए। बस जस्ट आपकी थोड़ी सी तालीम होनी चाहिए कि आपको लिखना आता हो, और लिखना भी खुद से नहीं है, वो भी मैं आपको बता दूंगा कि आपने कहाँ से राइटिंग करवानी है और उसको कॉपी करके कहाँ पेस्ट करना है। तो कोई भी मुश्किल काम नहीं है, जस्ट इसमें सिर्फ थोड़ा सा आपका टाइम चाहिए। और एक कंपनी है जिसको टाइपिंग वाले लोग चाहिए, वो हायर कर रहे हैं। जस्ट आपने उनको पेज के हिसाब से राइटिंग करके देनी है और वो पर पेज आपको 8 से 9 डॉलर देंगे, जो पाकिस्तानी तकरीबन 24 से 2500 रुपये बनते हैं। वो आप पे डिपेंड करता है कि आप कितने घंटे काम करते हैं और कितने पेज उनको लिख के देते हैं। ये बहुत ही ऑथेंटिक प्लेटफॉर्म है और कोई स्कैम नहीं है, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि कैसे लोग उस पर काम करके अच्छी खासी अर्निंग कर रहे हैं और उनमें आप भी शामिल हो सकते हैं। चलें वीडियो करते हैं शुरू। सबसे पहले आपने गूगल पर आना है और इधर लिखना है राइटर बे। तो आपके सामने ये पहली जो वेबसाइट है इसको ओपन कर लेना है, तो ये वाला पेज आपके सामने आ जाएगा। तो ये देखें, ये पेज आएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बता रहे हैं कि इनके टोटल राइटर जो हैं, राइटर की आईडी भी दी है और जिस राइटर ने सबसे ज़्यादा प्रॉफिट अर्न किया है उसकी राइटर की आईडी बता रहे हैं, और कितने डॉलर उसने कमाए हैं वो भी बता रहे हैं, और कितने कितने डॉलर बना रहे हैं वो भी बता रहे हैं। ये देखें, मैक्सिमम उन्होंने 3500 डॉलर कमाए हैं। अगर 3500 डॉलर को हम पाकिस्तानी करेंसी में कन्वर्ट करेंगे तो आपको पता है कितने पैसे बनते हैं। मैं अभी आपको करके बताता हूँ। यहाँ पर मैंने लिखा $2 टू पाकिस्तान और यहाँ पर मैंने 3500 अमाउंट लिखी वो वाली। तो ये यहाँ पर देखें कि 9,66,056 रुपये बन रहे हैं। तकरीबन 10 लाख के करीब ये अमाउंट बन रही है जो इस राइटर ने, नंबर 1 राइटर ने अर्न की है। और ये बहुत पहले से कर रहे होंगे, इसलिए इनकी इतनी अमाउंट बन रही है। अगर आप स्टार्ट करते हैं तो आपको वो भी बताते हैं कि प्रूफ के साथ आपको बताऊंगा कि जो स्टार्ट करते हैं उनको क्या बेनिफिट देते हैं। ये देखें, ये बोल रहे हैं कि नो रजिस्ट्रेशन फ़ीस होगी, और यहाँ पर देखें कि इंटरेस्ट जो आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। तीसरे नंबर वाली जो है, तीसरे के अपनी मर्ज़ी के मुताबिक अपना वर्कलोड रख सकते हैं, और ये कम्पिटिटिव सैलरी दे रहे हैं, इनफ रूम फॉर पर्सनल ग्रोथ दे रहे हैं, और सबसे अच्छी बात कि ये 24/7 इनकी टीम अवेलेबल होगी जो आपको हर तरह से गाइड करेंगे। और ये देखें, वो बहुत फुल एंड पार्ट टाइम अर्निंग, और आप अपनी मर्ज़ी से प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। कॉन्फिडेंटली गारंटी है, और यहाँ पर आपने कोई भी डिटेल डालते हैं तो उसको छुपा के रखा जाएगा, वो इसकी गारंटी है। मसलन कि अगर आपको लगता है कि लीक हो जाएगी तो इसमें इस तरह का कोई सिस्टम नहीं है, इसलिए ये जो है फुल गारंटी देते हैं। और तीसरे नंबर पे है कि देखें कि आपको सारे ये बता रहे हैं कि आप कौन सी फील्ड जो है सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे अकाउंट है, इकोनॉमिक्स है, एजुकेशन है, बायोलॉजी है। ये देखें, आप अपनी मर्ज़ी से कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद उन्होंने ये भी बताया है कि टॉप 10 जॉब्स अवेलेबल हैं, वो भी उन्होंने बता दिया है आपकी गाइडेंस के लिए। अगर आप इन सब्जेक्ट को चूज़ करते हैं तो वो आपके लिए बेहतर होगा। जैसे ये बायोलॉजी है $240 है, केमिस्ट्री 240 है, और लॉ है 336 है, लीडरशिप 600 है। इस तरह आप इनमें से किसी भी कैटेगरी को सिलेक्ट करके राइटिंग कर सकते हैं, तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपने ये राइटिंग करनी कैसे है,
अगर आपको लिखना नहीं आता हो तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि आपने लिखना कैसे। अभी आप ये सोच रहे होंगे कि आपको मैंने पेमेंट के बारे में तो कुछ भी नहीं बताया। अभी एक पेज, ये जो मैंने आपको बताया कि एक पेज के तकरीबन $8 देंगे, तो यहाँ पर रेगुलर पे क्लिक करना है और पेजेस पर डे के एक सेलेक्ट कर लेना है। मसलन कि एक दिन में एक पेज लिखना है, और नीचे डे वर्ड्स पर मंथ, तो आप एक महीने में कितने दिन काम करेंगे वो भी मैं एक पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखें, ये आपको बता रहा है $8.5। अगर एडवांस में अगर इससे भी अच्छा लिखेंगे तो वो हमको $13, और अगर प्रो में देखें तो $13.14 दे रहे हैं। इन सारी चीज़ों में डिफरेंस क्या है, तो आपको उनको कैसे पता चलेगा कि आपने कौन सी सर्विस दी हैं। तो इसके लिए वो आपका एक क्विज टेस्ट होगा जिसमें 15 क्वेश्चन होंगे, उनका आपने आंसर करना है। तो उस लेवल के लिए आपको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको उस तरीके से अच्छी बात समझ आ जाएगी, और जैसे जैसे आप अपने दिन बढ़ाते जाएंगे आपके पैसे भी बढ़ते जाएंगे, और एक दिन में कितने पेज टाइप करना चाहते हैं वो भी आप बढ़ाएंगे, उतने ज़्यादा आपके पैसे बढ़ते जाएंगे। उसके बाद आपने अर्न किए हुए पैसे कैसे निकलवाने हैं, यहाँ पर आप देखें कि ये पायनियर का ऑप्शन आ रहा है, इसको आपने सेलेक्ट करना है। अगर आपको ये नहीं मालूम कि पायनियर का अकाउंट कैसे बनता है, और वो भी वीडियो मैं आपको बता दूंगा। आपको यूट्यूब पर और बहुत सारी वीडियोस पड़ी होंगी, आप उसको पायनियर से पैसे मंगवा सकते हैं। पायनियर के अकाउंट से कैसे निकलवाने हैं, ये जैज़ कैश में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं, ये वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाई हुई है यूट्यूब पर, आपको वो वीडियो मिल जाएगी। आप उसको देखकर सीख जाएंगे कि आप भी अपना अकाउंट बना के पैसे जैज़ कैश में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो अगर आप बाहर से डॉलर कमाना चाहते हैं, तो आप जो डॉलर कमाते हैं फ्रीलांसिंग के ज़रिए, तो वो आप अपने नेशनल अकाउंट में नहीं डाल सकते, इसलिए इसके लिए आपको पायनियर का अकाउंट चाहिए होता है। तो जब आप इसके ऊपर अकाउंट बनाते हैं, इसके लिए कोई भी रजिस्ट्रेशन फ़ीस नहीं होती, इस तरह का कोई भी सीन नहीं होता, इजीली आपका अकाउंट बन सकता है 1-2 दिन में, और इस पर आसानी से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि आपने अकाउंट कैसे बनाना है और रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है। तो ये देखें, येलो बॉक्स के ऊपर आपको रजिस्टर लिखा नज़र आ रहा है, तो आपने रजिस्टर के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। जैसे आपने इधर पर्सनल डिटेल देनी है, जैसे फ़र्स्ट नेम है, लास्ट नेम देना है। जैसे मेरा फ़र्स्ट नेम आमिर है, लास्ट नेम सजाद है, बर्थडे जो है वो देनी है, जो डे, और उसके बाद मंथ सेलेक्ट करना है। उसके बाद कंट्री पाकिस्तान सेलेक्ट करना है। उसके बाद सिटी जो बनता है वो सिटी देनी है, ईमेल अपना डालना है, और मोबाइल फ़ोन नंबर डालना है, और कंट्री ऑलरेडी पाकिस्तान सेलेक्ट हुआ है। उसके बाद आपके जो भी नंबर बनता है 1 2 3 4, तो वो आपने राइट कर लेना है, और आपने सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके ये देखें, आप जब हम वो डिटेल फिल कर लेंगे तो हमारे सामने ये वाला दूसरा पेज ये वाला आ जाएगा। जिस तरह ये देखें, योर मोटिव लैंग्वेज वो सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद सेकंड बॉक्स में देखें तो अदर लैंग्वेज यू कैन राइटिंग, आप और कौन सी लैंग्वेज है जिसमें आप राइट कर सकते हैं। जैसे मैंने उर्दू सेलेक्ट किया है, आप अदर लैंग्वेज में उर्दू सेलेक्ट कर लिए, ये आपके डिपेंड करता है आप कौन सी लैंग्वेज यूज़ करना चाहते हैं। और ये देखें, थर्ड नंबर पे लिखा है योर हाईएस्ट वेरीफाइएबल डिग्री। आपको यहाँ पर मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है वो है ग्रेजुएशन है, आपकी ग्रेजुएशन मास्टर है वो आपने लिख लेना है। उसके बाद योर डिग्री मेजर कि आपके पास जो डिग्री है उसकी स्पेसिफिकेशन क्या है, आपने किस सब्जेक्ट में आपने किया हुआ है, इंग्लिश में और मैथमेटिक्स में किया है, बायोलॉजी में किया है, किस में भी वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, इधर वो लिखना है। इसके बाद हम थोड़ा नीचे देखते हैं तो ये देखें वो कह रहा है कि प्लीज़ सेलेक्ट 3 डिसिप्लिन यू आर पैडिजेशन ऑन। अगर आपकी प्रोफिशिएंसी है तो आप लिख सकते हैं
यहाँ पर आपको ऑप्शन भी दे देंगे, आप अपनी मर्ज़ी से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने नेचुरल साइंस है, बिज़नेस स्टडीज़ है, सोशल साइंसेज है, जो भी आपको अच्छा लगे आप सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं जो आपको इजी लगे। अगर आप ये देखें, इधर ये पूछ रहे हैं कि आप किसी प्रोडक्ट किसी भी सब्जेक्ट में कीवर्ड वर्ड है, जैसे एडोबी है, किसी भी मसलन आपको आते सॉफ्टवेयर में, वो आप इधर लिख सकते हैं। ग्राफिक डिज़ाइन वगैरह जो भी अपनी स्किल है वो आपने लिख देनी है आपने। उसके बाद मैं ये कर लेता हूँ, तो मैं ये नेक्स्ट स्टेप करूँगा। तो हम नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ये अगला पेज आ जाएगा। अभी ये पेज आ गया अबाउट मी। तो इधर आपने अपने बारे में लिखना है कि आपका क्या नाम है, आपकी कितनी स्पीड है, आपका कितनी टाइपिंग स्पीड है, वो सारा आपने लिखना है। ये सब लिखना है, वो मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है। आप थोड़ा सा चेंज करके लिखिएगा अपने बारे में। तो इसके बाद आपको पूछ रहे हैं मोटिवेशन लेटर, उसको भी आपने फिल कर लेना है। अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करें तो आपके सामने ऑप्शन आ रहा है अकोमोडेशन का, और एग्रीमेंट के लिए आई एग्री के लिए क्लिक करना है। उसके बाद आपने सबमिट कर लेना है। जैसे ही आप सबमिट के लिए सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। और इसके बाद आपने टेस्ट देना है, जिसमें 15 क्वेश्चन होंगे, उसके आपने आंसर देने हैं। अगर आपने जो है वो आपने सेलेक्ट करते हैं, तो अगर आपको वो सिलेक्ट करते हैं तो आपने अपना सीवी और अपनी डिग्री जो है उनको सबमिट करनी है, और आपने जो है इस तरह टाइपिंग करके उनको देना है। तो बहुत इजी मेथड है। उम्मीद है आप लोगों को समझ लग गई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन बटन दबाना नहीं भूलना। इंशाल्लाह नई वीडियो में हाज़िर होंगे। अपने भाई को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।